हेलो फ्रेंड्स, आज आपको मैं मसाला टी बनाना बताती हूँ। तो मसाला टी के लिए मैंने यहाँ पर लिया हुआ है एक टुकड़ा अदरक का, मैंने लिया है यहाँ पर दालचीनी, 3 लौंग, 5 काली मिर्च, 2 हरी इलायची, चाय की पत्ती और गुड़। ये जो मसाला टी है ये स्पेशली हम बनाएंगे। अगर आपको कुछ कोल्ड कॉफ हो चुका है तो आप ये टी ले सकते हैं और इससे आप सिर्फ 1 या 2 कप टी बना सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले मैं पानी ऐड करूंगी। गैस मैंने ऑन कर दिया है। यहाँ पर 1 गिलास पानी लिया है मैंने। जो अदरक का जो टुकड़ा मैंने आपको बताया था उसे मैं थोड़ा काट कर डालूंगी इसमें। उसका फ्लेवर अच्छा आता है इससे। सो नेक्स्ट ये सारी चीज़ें हम डालेंगे जिसको मैंने आपको बताया था पहले। ये सारी चीज़ें जाएंगी इसमें। सारी चीज़ें चली गई। सो देख सकते हैं आप, चाय हमारी पक रही है अभी। सो इस चाय को हम पकाएंगे, एक 15 मिनट्स हम पकाएंगे। इसके बाद में हम इसमें दूध ऐड करेंगे। सो चाय हमारी पक चुकी है। चलिए दिखाती हूँ आपको। सो अभी मैं ऐड करूँगी दूध। सो दूध ऐड किया है मैंने इसमें। धीरे धीरे करके हिलाएंगे हम इसे। सो देखिए मसाला टी मेरी रेडी हो चुकी है। इसका कलर भी चेंज हो चुका है। सो अब इसमें उबाल आने तक मैं ऐसे पकाऊंगी, फिर मैं ऐसे एंजॉय करूंगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।